भाई फरारी की सुपर कार में रिवर्स गियर ही नहीं दिया जाता, तो आखिर इतनी महंगी गाड़ी में धक्का कैसे लगाया जाएगा। फिर फरारी अपने कस्टमर्स को परेशान तो नहीं करेगी, जिस वजह से इसके लिए फरारी ने एक अलग जुगाड़ बनाया है। दरअसल फरारी की ये SF90 एक प्लग इन हाइब्रिड कार है, जिसमें आपको 4 लीटर का V8 इंजन मिलता है। बट हाइब्रिड होने की वजह से इसमें आपको एक छोटा बैटरी पैक मोटर्स के साथ दिया जाता है। अब लिथियम आयन बैटरी और मोटर्स की वजह से इसका वेट ऑलरेडी काफी बढ़ गया था, तो फरारी ने इसके ट्रांसमिशन में रिवर्स गियर ही नहीं दिया। बट स्टिल ये गाड़ी रिवर्स हो सकती है। जब भी इस गाड़ी को रिवर्स किया जाता है तो इसके इंजन की जगह बैटरी और मोटर्स काम करती है, जबकि परफॉर्मेंस के लिए इसका पावरफुल V8 इंजन ही पावर देता है। अब मोटा मोटा समझो तो इसका रिवर्स गियर फुल्ली इलेक्ट्रिक है।